तीन चिड़िया की कहानी। एक चिड़िया जंगल में खाना बना रही थी कि दो चिड़िया आई। उन्होंने बोला कि हमें भी खाने को दो, तुम क्या बना रही हो? तो चिड़िया ने बोला नहीं, मैं तुम्हें नहीं दूंगी, मैं अपने लिए बना रही हूँ। तो वो ये सुनकर वो दोनों चिड़िया वहाँ से चली गई। फिर चिड़िया ने सोचा कि मैं इन्हें भी थोड़ा थोड़ा दे दूं खाने को। फिर चिड़िया ने खाना बनाया और उन दोनों को भी दिया। वो दोनों ने खाकर उसको शुक्रिया बोला।